आखिर क्या खास बात है इस बाइक की जो इसको 2026 मोटरसाइकिल ऑफ द ईयर बना दिया? यस, मैं बात कर रहा हूँ टीवीएस RTX की। सबसे पहली चीज, ये सिर्फ एक एडवेंचर बाइक नहीं है, ये टीवीएस का फ्यूचर विजन है। नया 300cc प्लेटफॉर्म, स्मूथ, रिफाइंड और लॉन्ग डिस्टेंस फोकस, राइड बाय वायर प्लस राइडिंग मोड्स, मतलब हाईवे हो या फिर ऑफ रोड, बाइक खुद अडेप्ट करती है। लाइट वेट ADV डिजाइन, बल्कि नहीं मैनेजेबल है, इंडियन राइडर्स के लिए परफेक्ट है। कंफर्ट प्लस परफॉर्मेंस का बैलेंस जो KTM जैसा एग्रेसिव भी नहीं है और रॉयल इनफील्ड जैसा हैवी भी नहीं। जजेस को ये पसंद आया क्योंकि ये बाइक शो ऑफ करने के लिए नहीं, राइड करने के लिए बनी है। इंडियन रोड्स, इंडियन यूसेज, इंडियन माइंडसेट, सब टिक। अब बोलो, क्या ये सच में एक गेम चेंजर है? कमेंट RTX अगर इसका डिटेल रिव्यू चाहिए। और ऐसे ही रियल बाइक नॉलेज के लिए फॉलो कर लो राइड विद आफ्ताब, बाइक नॉलेज जो काम आए।